हे गाइस व्हाट्सअप, मेरा नाम है हम्माद और आप देख रहे हैं हम्माद बुबेरे टेक। तो गाइस आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक कीबोर्ड की जो कि आता है जेब्रॉनिक्स की तरफ से। तो इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए और क्यों नहीं लेना चाहिए, तो इसी के बारे में हम बात करने वाले इस वीडियो में। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइस सबसे पहले हम इसके फीचर की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमको ₹1 की मिलता है, USB इंटरफेस है और UV कोटेड कीज़ है इसमें और 106 कीज़ आते हैं इसमें और आप डायरेक्ट इसे प्लग इन प्ले करके इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके पीछे देखें तो इसकी प्राइस 449 है और मैं आपको बता दूं कि मैंने इसको 300 रुपीज़ में परचेस किया है। तो गाइस चलिए इसको हम फटाफट अनबॉक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमें एक यूज़र मैनुअल मिलता है और इसके अलावा एक कीबोर्ड मिलता है, बस इसमें यही मिलता है। तो जैसा कि देख सकते हैं काफ़ी बेस्ट कीबोर्ड है और इसके पीछे की साइड आपको ये 2 स्टैंड मिल जाते हैं। और आपको बता दूं कि ये जो कीबोर्ड है वो वारंटेड कीबोर्ड है। तो चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं कि ये कैसा कीबोर्ड है। गाइस मैं इसके बारे में, ये कीबोर्ड के बारे में आपको बता दूं कि आपका इस्तेमाल बहुत ही कम है या फिर आपका बजट बहुत ही लो है और आपको एक वारंटेड कीबोर्ड चाहिए तो आप इसके साथ जा सकते हैं। और इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे एकदम बेस्ट तो नहीं लगी, लेकिन इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से बहुत अच्छी है। तो गाइस चलिए इसको एक छोटा सा टेस्ट करके इस्तेमाल करके देख लेते हैं। तो गाइज़ मैं आपको बता दूं कि ये टाइपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा देता है। तो गाइज़ जैसा कि आपने देखा कि एक ये बजट कीबोर्ड जो कि 300 रुपये का आता है आपको बहुत ही अच्छा काम का फील दे सकता है और आप इससे अपना काम आसानी से कर सकते हो। और अगर आपका बजट बहुत ही कम है और आप अगर उससे ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते तो आपके लिए कीबोर्ड बेस्ट है। तो गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।